Hello everyone, welcome back to my channel Study with Pankaj sir. Today we are going to discussing features of rural consumers. आज हम डिस्कस करेंगे रूरल कंज्यूमर्स के क्या फीचर्स होते हैं। फर्स्ट फीचर, रूरल बायर्स बिलीव इन प्रोडक्ट यूटिलिटी रादर देन स्टेटस एंड प्रेस्टीज। रूरल कंज्यूमर वो प्रोडक्ट प्रेफर करते हैं जो लॉन्ग टर्म तक प्रोडक्ट चले। वो ये नहीं देखते कि प्रोडक्ट रूरल पीपल के लिए फ़ायदेमंद है या नहीं है। वो जाएंगे कोई भी प्रोडक्ट खरीदने, बस ये कहेंगे कि वो प्रोडक्ट दो जो ज़्यादा टाइम तक चले। उनको ब्रांड और स्टेटस से कोई मतलब नहीं होता है। उसका रीज़न क्या होता है? उसका रीज़न ये है पॉवर्टी, इलिटरेसी। गरीब लोग हैं तो गरीब लोगों को सिर्फ प्रोडक्ट लेने से मतलब होता है। अगर वो स्टेटस देखते रहेंगे तो क्या वो प्रोडक्ट खरीद पाएंगे? नहीं खरीद सकते हैं। यही कारण है कि जो रूरल बायर्स बिलीव किस पे करते हैं? प्रोडक्ट यूटिलिटी पे रादर देन स्टेटस एंड प्रेस्टीज। सेकंड, they mostly consider tastes rather than usefulness in long run. रूरल बायर्स हमेशा यही कंसिडर करेंगे कि जो भी वो चीज़ लें उसका टेस्ट अच्छा हो, चाहे लॉन्ग टर्म में उस प्रोडक्ट से उनको नुकसान हो जाए वो ये चीज़ को प्रेफर नहीं करेंगे। उनको बस वो चीज़ लेनी है जो खाने में टेस्टी हो। थर्ड, they like simple and long life products. They are interested in immediate results. रूरल कंज्यूमर क्या करता है? प्रेफर सिंपल एंड लॉन्ग लाइफ प्रोडक्ट, और हमेशा यही चाहता है कि जो भी वो प्रोडक्ट यूज़ करता है उसका एकदम से रिजल्ट मिल जाए। फोर्थ, दे आर प्राइस सेंसिटिव। दे बाय लो प्राइस प्रोडक्ट्स। रूरल कंज्यूमर हमेशा जब प्रोडक्ट खरीदने जाते हैं हमेशा वो क्या देखते हैं? प्राइस देखते हैं। हमेशा वो क्या प्रेफर करेंगे? जो लो प्राइस का प्रोडक्ट मिले। फिफ्थ इज दे आर इजीली अट्रैक्टेड बाय प्राइस डिस्काउंट्स। रूरल कंज्यूमर वो प्रोडक्ट से अट्रैक्ट होते हैं जिसमें उनको डिस्काउंट्स मिलते हैं। सिक्स, रूरल कंज्यूमर्स आर नॉट इंटरेस्टेड इन होम डिलीवरी। दे वॉन्ट इमीडिएट पोसेशन। रूरल कंज्यूमर होम डिलीवरी पे प्रेफर नहीं करते हैं। रूरल कंज्यूमर खुद जाके प्रोडक्ट खरीदते हैं। नेक्स्ट, रूरल बायर्स प्रेफर क्रेडिट फैसिलिटी। दे नॉर्मली हैव स्ट्रॉन्ग डिज़ायर टू पोस्टपोन पेमेंट फॉर सर्टेन पीरियड। रूरल बायर्स हमेशा क्रेडिट फैसिलिटी को प्रेफर करेंगे। रूरल कंज्यूमर की हमेशा ये इच्छा होती है कि कुछ टाइम के लिए वो पेमेंट को पोस्टपोन करें, चाहे उनके पास में पैसे पड़े ही क्यों ना हो। नेक्स्ट, ऑनलाइन एंड डायरेक्ट मार्केटिंग आर नॉट पॉपुलर इन रूरल एरियाज। ऑनलाइन और डायरेक्ट मार्केटिंग रूरल एरियाज में पॉपुलर नहीं है क्योंकि इंडिया में अभी कई ऐसे विलेजेस हैं जहाँ पर इंटरनेट फैसिलिटी नहीं है। इसीलिए ऑनलाइन और डायरेक्ट मार्केटिंग अभी रूरल एरियाज में ज़्यादा पॉपुलर नहीं है। नेक्स्ट, मोर रूरल कस्टमर्स आर इलिटरेट बैकवर्ड. इट इज़ वेरी डिफ़िकल्ट टू कन्विंस देम टू बाय द प्रोडक्ट्स. काफ़ी सारे रूरल कंज्यूमर अनपढ़ हैं और पिछड़े इलाकों से हैं, तो उनको बहुत मुश्किल कन्विंस करना पड़ता है प्रोडक्ट को बेचने के लिए, क्योंकि रूरल कंज्यूमर की अलग अलग लैंग्वेजेस हैं, अलग अलग कल्चर्स हैं, तो मार्केटर को रूरल कंज्यूमर को कन्विंस करने में बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टीज आती हैं। नेक्स्ट, नॉर्मली दे बाय फ्रॉम फैमिलियर रिटेलर्स. दे आर हेजिटेंट टू बाय फ्रॉम बिग शॉपिंग मॉल्स और डिपार्टमेंटल स्टोर्स. नॉर्मली रूरल बायर्स हमेशा फैमिलियर रिटेलर से प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं। रूरल कंज्यूमर बिग शॉपिंग मॉल्स और डिपार्टमेंट स्टोर से प्रोडक्ट नहीं खरीदते हैं। सो दीज आर द फीचर्स ऑफ रूरल कंज्यूमर। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी।
Please like, share and subscribe my channel and press the bell icon. Thank you. Have a nice day.